नमस्कार, एयरटेल से पूजा बात कर रहे हैं। फीडबैक कॉल है। आपने यूपीसी जनरेट की थी पोर्ट करने के लिए। रीजन जान सकते हैं आप एयरटेल से पोर्ट क्यों करना चाहते हैं? हेलो हेलो के जी, नमस्कार सर, एयरटेल से पूजा बात कर रहे हैं। फीडबैक कॉल है। आपने यूपीसी जनरेट की है पोर्ट करने के लिए। रीजन जान सकते हैं आप एयरटेल से पोर्ट क्यों करना चाहते हैं? की बोले हेलो हैं? सर, एयरटेल से बात कर रहे हैं। फीडबैक कॉल है। आपने यूपीसी जनरेट की है ना पोर्ट करने के लिए। रीजन जान सकते हैं आप एयरटेल से पोर्ट क्यों करना चाहते हैं? हेलो की बोल रहे? इंग्लिश हम पढ़ल ना आइयो। सर, हिंदी में बात कर रहे हैं, इंग्लिश में नहीं बोल रहे, हिंदी में ही बात कर रहे हैं आपसे। तो पोर्ट उठ बोल रही, पोर्ट उठ हमरा समझ में ना हो। तो सर, एयरटेल का ये नंबर आप पोर्ट कर रहे हो ना सर? एयरटेल का नंबर पोर्ट करके दूसरी कंपनी में जाना चाहते हो आप? हम कहाँ को कंपनी में काम कर रही है? सर, ये जो आपका एयरटेल का नंबर है, आप ये बंद करके दूसरे कंपनी में जा रहे हैं सर आप। अरे तो हम अभी कंपनी में कामे नहीं कर रही है, कहाँ समझियो? सर सुनिए, ये आपका एयरटेल का नंबर जो है, आपका ये मोबाइल नंबर जो है एयरटेल का। हेलो हाँ, हमारी पुराना मोबाइल हो। सर, आपके बाजू में कोई है जिसको ये फोन दे सकते हो आप? ना हमारी कोई तो ना हो, हम अकेले बैठे लियो। सर, आप ये नंबर बंद करना चाहते हो सर? नंबर हेलो बंद काहे करबो? तो सर, आपने ना एक मैसेज भेजा है सर, 1900 पे आपने एक मैसेज भेजा है। 1900 पे जो आपने मैसेज अरे भेजा है ना, तो की बोल रही, हमरा समझे में ना आ